वेलकम टू नयागढ़ डिस्ट्रिक्ट। तो आम नयागढ़ डिस्ट्रिक्ट रे प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर दे पास करूँ। बर्तमान आम प्रसिद्ध वाटरफॉल असुरकुमारी को जीवा। देखंतु रानी महल, रानीकर महल बहुत पुराना। आउे देखंतु नयागढ़ बजार बजार दे पास करूँ। बर्तमान आम होगला असुरकुमारी, जोटा आम हिस्ट्री शुणीचु असुरकुमारी वाटरफॉल। तो बर्तमान आम असुरकुमारी वाटरफॉल एरिया को आम आसलु। चलतु ए गोटे पर गोटे जिनस एक्सप्लोर करवा। हेलो तो फ्रेंड आम आसचु कोटगड़ पार्क, किंतु जेहेतु बर्तमान सी टाइम है नहीं खोलिबार आम टे पलि आसलु। जार इतिहास ना अच्छी असुरकुमारी आम शुणुलु, किंतु बर्तमान पर्यटन आम देखी नु। आज ये हूँ असुरकुमारी पिकनिक स्पॉट, सब पिंडी भी सब आपर आम ऊपर गोटे बड़ झरणा अच्छी, ऊपर गोटे बड़ झरणा अच्छी। माँ को मंदिर भी अच्छी, पहाड़ भी पहाड़ मझे माँ को स्टाच्यू अच्छी। असुरकुमारी भी आम ना जो शुणुलु, आज आम देखा ये कौन अच्छी। So I would like to explore one by one. केते सीढ़ी अच्छी ता भी जଣା नहीं, देखा जाओ। जहाँ कहूँ पहाड़िया घंट जंगल परिपूर्ण गोटे प्राकृतिक परिवेश परिपूर्ण गोटे सिनेटिक प्लेस। देखु केते जगार देवी मंदिर हो केते मंदिर सब पहाड़ उपर सब कौन पाई एते ऊपर अच्छा प्रभु आम जानिनु। आसतु एक्सप्लोर करिया। बहुत सर पाँच ता भी किसी जानी होनी कौन पाँचर अंत जना पड़ुनि। चलती आस जो आमर माता आमको दर्शन देवे रुह केतबेले दर्शन देवे माता किसी जानी हो नहीं। एमती पाँच तो लगी बहुत पाँच आसलु। There is nothing anything to see, only without a scenic place on or a deep forest. आउ किसी सेमती बेसी ना ऊपर खाली माँ को मंदिर खाली माँ को टे स्टाच्यू टा देखिकी आम तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। लोकेशन देखा जा हो आज यूट्यूबर आपको देखा पड़ो सब जिनस। आई डू माई जॉब बट यू डू योर जॉब। लाइक करवा सब्सक्राइब करवा, दैट इज योर बिजनेस नॉट माय बिजनेस। चलो
कौन एत बाट आसला भी आम से माता मंदिर जो ऊपर अच्छी शुणुलु कहीं किसी जना पड़ना अच्छे बोले चालू कर एपटे ब्याक करवा लगुच नसला बेले एत बाट है बहुत थका लगे पानी टे मारदे कहीं ये जना पड़ना मंदिर ब्याक कर झरणा पानी प्रभाव चलती पूरा जंगल भितर जान यहाँ कहवा चलू देखा देखा ये आगुरी बहुत जोर पानी आसला किंतु वर्तमान लोक कहते कमी जाए पानी कि बहुत जोर आम देखी वीडियो बहुत जोर पानी आसका यूट्यूब रे देखो बहुत माने आकर्षणीय व्यू मोटा आकार पानी बाहर किंतु एठी तो कहीं किछि नहीं सेमती छुआ मुतिला भलिया पानी बाहर ये सेते काम नुह जहाँ देखीलु पूरा यूट्यूब रे देखिकिन ये झरणा को आकर्षित होइकिन आमे एठा को आसिया को डिसाइड करथिलु किंतु देखिलु सेमिति किछि नाही बहुत फ्लोटा बहुत कमी जाइए आउ गाई मुतिला बेलिया पानी वर्तमान लोक एठी गहली हेई नै ठीक 11 12 समय जेतले हेई जिवो तो लोकंकर गहली आरंभ हो तेणु जहाँ भल लगी था कि आमको जल्दी बाहर पड़ो एटू पानी जोर आसते जहाँ टे भल लगी था कि पानीटा जोरटा कम हो मनरे भल लगुना पानी फ्लो कमी जाऊँगी देखा एत बाट कष्ट कर जहाँ घर पाखर थी पंख गाड़िया को देखा Now you are see Asurakumari waterfalls. So this is Asurakumari waterfalls, Ranpur of Nayagarh District, approximately 90 kilometers away from Cuttack. प्राकृतिक सौंदर्य परिपूर्ण यही असुरकुमारी वाटरफॉल्स वेरी ब्यूटीफुल फॉर ए पिकनिक who are interested to picnic in this seasons come here and having picnic. You are now watching aruvlogs, so I don't care if you see total video or not, but you will have to continue the video till the end. I request you, but skippable video YouTube not receive. वर्तमान जहाँ खोजुलु आम आटलास पाईगलु तेणु चलतु निहाती भाव में आते बाट आसिक माता दर्शन नक फेरिया जमा पसंद नुह तेणु जाइकिन आमको से माँ को पाख पड़ो ताले देख माँ बहुत सुंदर जहाँ जगह बहुत सिनेटिक प्लेस बढ़िया लगे आगुरी माँ को एत जोर रे झरणाटा प्रवाहित होता बहुत जोर से पानी पड़ूला किंतु वर्तमान जहाँ कौन पाई एमती प्रभावटा किछि नहीं. So there is nothing anything to see but without a deep forest and a पहाड़ अंचल घेरा जंगल व्यतीत प्राय आउ किसी ना देखा तेणु आम जल्दी विदाय नवा आठी किसी पानी पड़ूना तलू तेणु से इट इज माइनस पॉइंट ऑफ योर ऑफ वाटरफॉल ऑफ Asurakumari.
जाम ଥିଲା रविवार बेसी जाम रहथिबो रविवार बेसी जाम और फिटी कौन चार्ज पड़े ना नहीं किसी चार्ज मंडप है मंडप पीछे न पैसा तभी कितना 500 हो जाए 100-150 ଭଲ ଶସ୍ତା ଅଛି ଆଉ सस्ता अच्छे कटक अपेक्षा पानी सोलार पानी लगी सोलर पानी कोड लगी एवढे लगे सोलार ऑटोमेटिक टांकी से मंदिर बस पड़े ताले ये 2 मास जानो भीड़ रहइबो तापर टोटली भीड़ कमी जीवो अल्प कल्याण मंडप अच्छी बाहर बाहर अच्छा बहुत बहुत धन्यवाद आपको काइंडली फॉर योर इन्फॉर्मेशन